अस्सलाम वालेकुम। सब भाइयों से गुजारिश है कि मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की मज़ीद वीडियो जो मैं अपलोड करूं आप तक बआसानी से पहुंच सकें। वीडियो को मुकम्मल देखना। ये देखें CNC का काम हुआ है बहुत अच्छी डिज़ाइनिंग से, जो ना बहुत मेहनत होती है इस काम पर। ठीक है, हम इस दरवाज़े, खिड़कियाँ, चौगाट का काम, स्टील का किसी भी किस्म का जो काम है वेल्डिंग के मतलब, स्टील के मतलब चाहे वो एलुमिनियम का हो, वो सब कुछ हम करते हैं। ठीक है, एलुमिनियम का भी हम काम करते हैं। ये देख लें आप, इस तरह की वीडियो जो ना मज़ीद आपको बहुत जो ना मेरे YouTube चैनल पर मिलेंगी। ये देख लें, ये स्टील चेक करें, माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है। इस पर जो ना हमारे जो कारीगर हैं उन्होंने बहुत मेहनत की है इस डिज़ाइन में। ठीक है, अच्छे से डिज़ाइन चेक कर लेना। इस पर सीढ़ी की घर की बहुत ही लुक बनती है। जब इस पर पेंट होगा उसकी फिर खूबसूरती चेक करना आप। वो भी मैं मज़ीद जो ना वीडियो डाल दूँगा। इसकी नेक्स्ट वीडियो होगी उसमें जो मैं वो डाल दूँगी YouTube पर। ये देख रहे हैं सीढ़ी पर डिज़ाइन कैसे माशाल्लाह बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन बना हुआ है CNC का। ये देख लें आप, अच्छे तरीके से वीडियो चेक करें। ये CNC की मशीन से बनता है, ये मशीन की मदद से तैयार हुआ है सब कुछ। इसको चादर में जो है ना मशीन की मदद से डिज़ाइन को बनाते हैं, फिर हम इसको डिज़ाइन करते हैं।